दोस्तों अभी मैं हूँ मेरे आंगन में और मैं ऐसे ही टहल रहा था, तभी मुझे एक पौधा दिख जाता है। तो चलो अभी मैं आपको दिखाता हूँ वो पौधा कौन सा है, और इस वीडियो में देखते ही उस पौधे का कौन कौन सही नाम बता है। तो चलो जल्दी से मैं आपको वो पौधा दिखाता हूँ है कौन सा। तो दोस्तों ये रहा वो पौधा, आप देख सकते हो। ये जो पौधा है ना, आप देख सकते हो इसके पत्तों में भी कांटे लगे हुए हैं, और आप जो टहनी देख रहे हो ना उसमें भी कांटा है। तो देखते हैं ये जो पौधा है ना, कौन कौन इसका सही नाम बता पाता है, और ये पौधा कौन सा है। जल्दी जल्दी कमेंट कर दो, मैं आप सभी लोगों का कमेंट का वेट करूंगा। ये पौधा कौन सा है, तो देखते हैं कौन इसका सही सही नाम बता पाता है।